I'm your physics teacher and today we are going to learn lesson number 2 and the name of the lesson is Measurement. In this lesson we will learn about significant figures, physical instrument and accuracy and error. So the first topic is significant figures, the number of meaningful or reliable digits in a measurement. Significant figures कौन से होते हैं? वो numbers जिसमें हमें कोई meaning मिले, reliable digits होते हैं जो measurement के लिए पैमाइश के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं. The digits used to express a measured quantity are known as significant figures. ऐसे digits, digit means numbers, जो express करें हमारी किसी भी measure पैमाइश की हुई quantity को वो significant figures कहलाते हैं. Now, there are some rules. Rule number 1, all non-zero digits are significant. जितने भी हमारे non-zero digits means digits without zero, जिसमें zero नहीं हो, वो सब आपके significant कहलाते हैं. Like example 6, 7. These are 3 digits, so means 3 significant figures. Now the second one is 6, 7, 4, 5, 3. These are 5 non-zero digits. It means this is also 5 significant figures. Rule number 2. All zeros between 2 non-zero digits are significant. Means the digits having non-zero digits between there, so it means the zeros are also significant. Their example is 4, 3, 4, 6, 0, 1. ऐसे zeros जिनके बीच में नॉन जीरो डिजिट्स के बीच में अगर जीरो मौजूद हो तो वो जीरो भी क्या कहलाते हैं? सिग्निफिकेंस कहलाते हैं. जैसे कि एग्जांपल है 3, 4, 6, 0, 1. हियर यू कैन सी दैट द जीरो, टू जीरोस आर प्रेजेंट बिटवीन 6 एंड 1. मींस दो नॉन जीरो डिजिट्स के बीच में आपके जीरो मौजूद हैं. इसका मतलब क्या हुआ कि दी जीरोस आर आल्सो काउंटेड एज अ सिग्निफिकेंट. सो हियर इज 6 सिग्निफिकेंट फिगर्स. द नेक्स्ट एग्जांपल इज 1, 0, 0, 0, 0, 9. Here you can see the 8 significant figures because zeros are present between 2 non-zero digits. The next rule or rule number 3, all zeros before the first non-zero digits are not significant. आपके जितने भी zero हैं अगर वो first non-zero digits से पहले हैं तो वो zero क्या हो जाएंगे आपके? Not significant, significant नहीं होंगे. Example क्या है? 3, 4, 5, 6, these are 4 significant because there is no zero. Now 0.00086. Now you can see that before non-zero digits, we have 4 zeros. So these 4 zeros are not significant because they are present between decimal or present before non-zero digits. That's why we only count 2 non-zero digits present after zeros, like 86, 2 significant, like this 0.01307. Now we have 1307. 0 present between 2 non-zero digits are significant. So here, the 3070 is significant. So here is 4 significant figures. Now rule number 4, all zeros at the right of the decimal point in the non-zero digits are significant. आपके जितने भी zero हैं decimal point के right side पर होंगे, तो वो सारे क्या हो जाएंगे? Non-zero digits आपके significant कहलाएंगे. Like here the example is 0.300. Now after decimal point we have 300. 3 is non-zero digits. So after 3, the zeros are significant. So we have 3 significant figures. Now the second 0.9000. So after 9 we have 5 zeros. It means these 5 zeros are also significant. So we have 5 significant figures. Now all zeros to the left of an unexpressed decimal point are not significant. जितने भी आपके zeros left side पर होंगे decimal point के वो आपके क्या हो जाएंगे? Non significant. Significance नहीं होंगे. Like the example is 900. After before 9 we have a decimal, means left side पर decimal मौजूद है, तो only one digit is significant. Like 9 is significant, 1 significant figure. Like 8800 decimal. Before decimal we have 4 significance. It means 4 significant figures are present. Now the rule number 5 is addition and subtraction. The number of decimal places in an answer is equal to the number of decimal places in the quantity with the smallest number of decimal places. ऐसे decimal places जिसका answer बराबर होना चाहिए आपकी दिए हुए decimal quantity के smallest number से. यानी suppose आपको दो quantities दी गई हैं और उनको आपको आपस में add करके answer निकालना है. तो your answer must be is equal to the decimal places quantity, means even quantity के smallest number से आपका answer match होना चाहिए. तो example is 1.01 + 3.111 = 4.12. means when we add 1.01 + 3.111, the answer is 4.12. Now you can see after decimal, the smallest quantity is 0, 1, means 2 digits. That's why the answer should be 2 digits.
4.12 means two digits are. इसी तरह से next example 0.333 plus 1003 and answer is 1006 means the answer should be smallest number. आपका answer smallest number में आना चाहिए. So here the given quantity smallest number is 0.3. So answer is 0.6. Multiplication and addition rule number 6. The number of significant figures in the final answer should be equal to the least number of significant figures in any of given data. Means the significant figures given to you as an answer must equal to the least number of significant figures. Means given data में आपको जो significant figures का least number दिया हुआ है, आपका answer उससे match होना चाहिए. Like example 2.50 multiplied by 2.0 is equal to 5.0. The answer is 5.0 and this answer is totally matched towards the least number of significant figures. आपका least number कौन सा है? 0.2. उससे आपका answer match हो रहा है. Next 1000 multiplied by 5.00 is equal to 5000. After 1000 we have 0.0. That's why the least quantity is 1000 and the answer should be least number. So the next topic is our physical instrument vernier caliper. Number one is vernier caliper. A vernier caliper is an instrument used to measure the internal or external diameter of an object. Vernier caliper एक ऐसा instrument है, एक ऐसा आला है जो इस्तेमाल किया जाता है पैमाइश करने के लिए किसी भी चीज़ के एक्सटर्नल और इंटरनल डायमीटर को. डायमीटर मीन्स आपका सेंट्रल दायरा जिसको आप मेजर करते हैं. नाउ वर्नियर कैलिपर कंसिस्ट ऑफ टू जार्स. वर्नियर कैलिपर के दो जार्स हैं आपको नजर आया, लोअर एंड अपर जार. वन इज फिक्स्ड जार विद मेन स्केल. जो लोअर जार होता है वो आपका मेन स्केल से फिक्स्ड होता है और आप इट है सेंटीमीटर एंड मिलीमीटर मार्क्स ऑन इट और उसके ऊपर सेंटीमीटर और मिलीमीटर के मार्क्स होते हैं, यानी आप सेंटीमीटर और मिलीमीटर मेजर कर सकते हैं. द अदर जार इज मूवेबल जार हैविंग वर्नियर स्केल. आपका जो लोअर जार होता है वो मूवेबल होता है, यानी वो इजीली मूव कर सकता है वर्नियर स्केल के साथ होता है. एंड इट हैज 10 डिवीजन ऑन इट्स एंड ईच डिवीजन इज 0.9 मिलीमीटर. और उसकी क्या है 10 डिवीजन होती है और हर डिवीजन 0.9 मिलीमीटर की होती है. नाउ द नेक्स्ट इज स्क्रू गेज. स्क्रू गेज इज एन इंस्ट्रूमेंट यूज्ड टू मेजर स्मॉल लेंथ सच एज डायमीटर ऑफ अ वायर थिकनेस ऑफ अ शीट ईटीसी. स्क्रू गेज ऐसा आला होता है जो पैमाइश करता है स्मॉल लेंथ को, यानी स्मॉल लेंथ कौन सी होती है लाइक आपकी पेंसिल की नोक जिस तरह से आप फिगर में देख रहे हैं, उसके अलावा किसी भी तार का डायमीटर और किसी भी शीट की थिकनेस, यानी पेपर शीट की कितनी पतली होती है उसकी भी थिकनेस हम स्क्रू गेज के थ्रू जो है वो मेजर कर सकते हैं. इट इज स्मॉलर लेंथ हम मान कर सकते हैं. सो स्क्रू गेज हैज मेजरिंग स्क्रू हैंडल फिनिश एंड फ्रिक्शन कंडीशन फॉर इजी रोटेशन. स्क्रू गेज के पास क्या होता है एक नोब होती है जो इजीली रोटेट करते हैं, हम उसको घुमाते हैं. रोटेट करने के बाद क्या होती है जो स्पिंडल होता है वो ओपन हो जाता है फ्रेम के अंदर जो मौजूद है और फिर आप क्या करते हैं उसमें अपना ऑब्जेक्ट रखते हैं और लॉक करके उसकी मेजरमेंट करते हैं. नाउ द नेक्स्ट इज फिजिकल बैलेंस. इट इज़ अ डिवाइस यूज टू फाइंड द मास ऑफ एन ऑब्जेक्ट. फिजिकल बैलेंस एक ऐसा डिवाइस है जो किसी भी ऑब्जेक्ट का मास यानी उसकी कम या उसका वजन मालूम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है. सो इट कंसिस्ट ऑफ अ हॉरिजॉन्टल बीम रेस्टिंग एट इट्स मिडिल पॉइंट ऑन अ सेंट्रल नाइफ एज. इसके बीच में एक हॉरिजॉन्टल बीम होती है जो कि नाइफ की तरह होती है जिसके साथ दो पेंस आपको नजर आ रहे हैं ब्लू फिगर में. टू स्मॉल पेंस आर सस्पेंडेड. इसमें दो पेंस है यानी दो आप कह सकते हैं कि दो आपके पेंस पलड़े रखे हुए हैं. लॉन्ग पॉइंटर इज अटैच टू द मिडल ऑफ द बीम. आपके मिडिल में बीम में दो पॉइंटर्स हैं जिन्होंने इन दोनों पेंस को अटैच किया हुआ है. द पॉइंटर मूव्स टुवर्ड्स द साइड्स ऑफ अ स्मॉलर मास. पॉइंटर क्या करता है जो स्मॉलर मास होता है हल्का वजन होता है उसकी तरफ मूव करता है. जब आप उसके अंदर कोई वजन रखते हैं तो वो बराबर कर देता है सेंटर में आ जाता है. नाउ स्टॉप वॉच. आई स्पेशल वॉच विद बटन्स दैट स्टार्ट स्टॉप एंड देन जीरो द हैंड्स यूज टू टाइम वेस्टर्स. एक स्पेशल वॉच यानी खास किस्म की घड़ी होती है जिसके बटन्स को हम स्टार्ट के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, स्टॉप के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, उसको हम जीरो भी कर सकते हैं. आमतौर पर हम टाइम वेस्टर्स के लिए इस्तेमाल करते हैं. प्रेसिंग द टॉप बटन स्टार्ट से टाइम रनिंग. हम जब टॉप बटन को प्रेस करते हैं तो टाइम चलना स्टार्ट हो जाता है. प्रेस ऑफ द सेकंड बटन देन वी स्टार्ट द स्टॉप वॉच टू जीरो. जब हम सेकंड बटन को प्रेस करते हैं इसका क्या मतलब हुआ कि हम अपनी वॉच को दोबारा रीस्टार्ट करें. द नेक्स्ट इज ग्रेजुएटेड सिलेंडर. टू मेजर द वॉल्यूम. मेजर द वॉल्यूम ऑफ अ लिक्विड वी यूज अ टूल कॉल्ड ग्रेजुएटेड सिलेंडर. हम क्या करते हैं किसी भी लिक्विड के वॉल्यूम को मेजर करने के लिए हम ग्रेजुएटेड सिलेंडर्स का इस्तेमाल करते हैं. नाउ यू कैन सी द ट्यूब. आपको ट्यूब्स नजर आ रही हैं उसके अंदर लिक्विड है. उस लिक्विड के वॉल्यूम्स को हम क्या करते हैं इस सिलेंडर के अंदर मेजर करते हैं. द ग्लास सिलेंडर हैज एच मार्क्स टू इंडिकेट वॉल्यूम्स. आ पोरिंग लिप एंड लिक्विड ऑफेंट आ प्लास्टिक बम्पर टू प्रिवेंट ब्रेकेज. आपकी जो सिलेंडर होता है वो क्या करता है वॉल्यूम को मेजर करता है.
उसको प्लास्टिक बम्पर के थ्रू हम क्या करते हैं उसको प्रिवेंट कर लेते हैं। यहाँ आपको नज़र आ रही है अपर साइड पे अपर पिक आपको ऊपर वाली तस्वीर में है बम्पर लगे हुए हैं जो उसको क्या करते हैं ब्रेकेट से कंट्रोल करते हैं रोकते हैं। नाउ द लास्ट इज एक्यूरेसी एंड एरर। एक्यूरेसी इज द क्लोजनेस ऑफ एग्रीमेंट बिटवीन अ मेजर वैल्यू एंड अ ट्रू वैल्यू। एक्यूरेसी हमारा एक एग्रीमेंट होता है जो मेजर वैल्यू और ट्रू वैल्यू के दरमियान किया जाता है, यानी एक्यूरेसी के अंदर हम जो वैल्यू मेजर करते हैं पैमाइश करते हैं उसका और जो ट्रू वैल्यू हमारी दी गई वैल्यू है उन दोनों को आपस में एग्रीमेंट करते हैं। एरर इज द डिफरेंस बिटवीन अ मेजरमेंट एंड द ट्रू वैल्यू ऑफ द बीइंग मेजर्ड। एरर क्या होता है? एरर डिफरेंस होता है मेजरमेंट वैल्यू का और ट्रू वैल्यू का। दोनों में क्या डिफरेंस है? एक्यूरेसी में हम एग्रीमेंट करते हैं मेजर वैल्यू एंड ट्रू वैल्यू का और एरर में हम क्या करते हैं डिफरेंस करते हैं मेजरमेंट का और ट्रू वैल्यू का। नाउ यू कैन सी द फिगर एक्यूरेट एंड प्रिसाइज मीन्स आपको नजर आ रहा है चार जो है वो बॉल्स रखी हुई है वो एक्यूरेट भी है और प्रिसाइज भी, यानी वो साथ में है। नेक्स्ट नॉट एक्यूरेट बट प्रिसाइज सेंटर में मौजूद नहीं है इसलिए एक्यूरेट नहीं है, लेकिन साथ हैं तो प्रिसाइज है। एक्यूरेट बट नॉट प्रिसाइज यानी सेंटर में मौजूद हैं लेकिन साथ नहीं है तो प्रिसाइज नहीं है। नॉट फोर्थ नॉट एक्यूरेट नॉट प्रिसाइज ना तो वो साथ में है और ना ही वो सेंटर के अंदर है, तो इसमें वो कुछ नहीं है दोनों में से कोई भी नहीं। नाउ बिफोर गोइंग आई वांट टू शेयर कोटेशन बाय जॉन दैट देयर आर टू एजुकेशन। हमारे पास दो तरह की तालीम होती है। वन शुड टीच अस हाउ टू मेक अ लिविंग। हमें पहली ये बताती है कि हमें ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, यानी हमें अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए क्या कुछ करना चाहिए, एंड द अदर हाउ टू लिव। और दूसरा हमें सिंपली बताती है कि हमें कैसे रहना चाहिए। सो स्टूडेंट्स थैंक यू, आई होप यू विल अंडरस्टैंड। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह ब्लेस यू।